जी, तो आज हमारे सामने ये विंडो एसी है, ठीक है। ये आया तो ये जो है ना इसका कंप्रेसर ऑफ था लेकिन फ़ैन चल रहा था इसका। फ़ैन स्पीड भी हाई पे, थर्मोस्टेट भी फुल था। तो इसका मैं मसला बता देता हूँ, सर्विस का मसला है इसका। ये देखें ये कचरा जमा हुआ है, सेंसर बिल्कुल कॉइल के साथ टच हुआ हुआ था। सेंसर ठंडा होने की वजह से जिस टेम्परेचर पे इसको सेट किया हुआ था, तो ये उसके बाद ऑफ़ हो जाता था और काफ़ी देर बाद स्टार्ट होता था। ये देखें इसकी डस्ट जमी हुई है, कीचड़ है ये सारी। आपका मसला हल हो जाएगा। आप विंडो एसी को बाहर निकालें, सर्विस करें, भले आप सर्विस पंप पे ले जाएं, सर्विस करें, आपका एसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ठीक है, इतना छोटा सा मसला था, इतना बड़ा मसला नहीं होता। सबसे बड़ा मसला ये होता है सर्विस की वजह से आपका एसी कूलिंग नहीं करता। ठीक है।